अरे बेगम जरा उठो बेगम, शादी का टाइम हो रहा, जरा उठो, जरा शादी करना है, जरा पकाते नहीं पकाते बेगम, न तो बिनसरी का रोजा रहना पड़ता बेगम, जरा उठो बेगम, बेगम जरा उठो जी, जरा उठो, अल्लाह उठो। क्या बड़े भाई सुकून से खा लिए सो गए? फजर नहीं, जोहर नहीं, असर नहीं, मगरिब नहीं, खाली उठ रहे, इफ्तारी दे रहे, फिर सो रहे उस्ताद। ऐसा है तो रोजे नहीं होते बड़े भाई, जरा उठो ना तो मुंह पे खुद तो देखो। चीचा पूरी डाल लेके बकेट में बैठे, अपन बाल लेके घप घप देंगे चीचा को। कैसा उठते देखो चीचा, खाली देखो चीचा उठ के तुम्हारी तपेली पे कैसा दे रहे। चीचा इन्हें मारा था, चीचा मैंने मारा। मुस्कान जरा उठो, मुस्कान जरा उठो, इफ्तारी काटना है। मुस्कान जरा उठो ना, ऐसा सोगे तो नहीं होता। मुस्कान, मुस्कान जरा उठो जी, अल्लाह उठो जी, मुस्कान से नको सो। क्या बेटा सोना मोना, खाली दिन भर सोना ऐसा नहीं होता बड़े बेटे। जरा उठ के बाहर जाओ। तू क्या रे कोने में डाला भाई, क्या हाथ उठा बाहर ऊपर भाई बदल वाह, ऐसा नको करो प्लीज जी, वाह छोड़ो मुझे। अरे बड़े भाई दरवाजा खोलो ना उस्ताद, मैं बाहर ठहरा उस्ताद जब से। तुम देख रहे भी ना उस्ताद, खाली गप्पू बोल के सो जा रहे तुम। बड़े भाई खोले, अच्छा करे बड़े भाई खोले सो, नहीं तो मेरे को बहुत परेशानी हो जा रही थी। जरा मैं वॉशरूम जाके तुम बड़े भाई। देखो मुझे भाई, तुम मेरे पीछे नको, खाली पीली के लोग बोल रहे मुझे तुम्हारे साथ रह के खराब हो रहा बोल के, खाली मेरा नाम खराब हो रहा मुझे भाई। तुम मेरे साथ नको, मेरे साथ तुम सौंदर्य भी नको बटो, मेरा रास्ता मैं तुम्हारा रास्ता, तुम आज के बाद। ये पागल औरत को बोला जरा ठंडा पानी रखो यार, औरत जरा गरम गरम पानी डाल। मैं भी काम पे से आया, बोल तो ये औरत समझी नहीं, ठंडा पानी ला दे रही उस्ताद। कल भी मेरी तबीयत खराब हो गई थी और आज भी मुझे कुछ जरा सर्दी सी हो गई। बड़े भाई कैसा करूँ, ये औरत सुनती नहीं है। दूसरी औरत को ला लेंगे, बोलता अम्मा जी पे और मुंह पे दे। अरे वो बिपाशा, बच्चे को छोड़, तेरे को उठा ले नहीं आता, बोली ना मैं। बच्चा देख गिरेगा, हल्लू के बिपाशा। ए बच्चे को छोड़ गए, बच्चे खाली पीली के बच्चे गिरेंगे, खाली बच्चे का मारा लगेंगे। मेरी लवर मुस्कान, मेरी लवर अमृत, तुम्हारी लवर साजिया, कहीं को छेड़े तुम बड़े भाई, मैं भी छेड़ा तुम भी छेड़ा, कटी बराबर आपके बाद दोस्ती।